बहुत दुख का बात है आशा कर्मी सब महिला है महिला मुख्यमंत्री भी है पुलिस उसके ऊपर क्यों हाथ डाल रहा है जब जगह में कुछ होता है जब आरजीकर में कुछ होता है तब पुलिस कोई कोई पुलिस हराते ही नहीं है सब छुप के रहते हैं। अभी आशा कर्मी जब आंदोलन कर रहे हैं उनका अधिकार के लिए आंदोलन कर रहा है পুলিশ কি গলত হ্যাঁ কোন রাজনীতি নেই এখানে কোনো রাজনীতি নেই এখানে কোনো রাজনীতি ব্যক্তিত্ব দেখতে পাচ্ছি না আমি যাচ্ছি অফিস আজকে স্বাস্থ্য ভবনের সামনে স্বাস্থ্য ভবনটাকে খালি করে রাখা হয়েছে বিজেপি অফিসের সামনে সবাইকে একসাথে আটকে দেওয়া হয়েছে जो कर रहा है। जो जो नहीं सब भाजपा ने, ने अपना जब धरना हो रहा था पुलिस रोक रहे थे आज सारे महिला यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रही है क्या भाजपा आज भी इन लोगों के साथ रहेंगे पूरा पूरा हम लोग साथ है हम लोग साथ है महिला है इतना दूर दूर से वो लोग ये लोग आए পুরা সাপোর্ট ইনকেশা কিসের কিসের ভাতা কি চলবে মেলা খেলায় টাকা দিয়ে যাচ্ছে আর এদের জন্য কোনো কিছু নেই এদের কোনো পেনশন নেই এদের কোন বিমা নেই এদের কিচ্ছু নেই তো এদের কোন কোন জায়গা থেকে এরা এতদিন দিনের পর দিন কাজের জন্য কাজ করে পশ্চিমবঙ্গের জন্য কাজ করে আসামের জন্য তো কাজ করে না ইউপির জন্য তো কাজ করে না পশ্চিমবঙ্গের মানুষের জন্য কাজ করে তো মুখ্যমন্ত্রী মেলা খেলায় টাকা দিতে পারে তো এদের কেন দিতে পারে না कहती कि वो लिए सब कुछ कर लेकिन पाँच हजार क्या किया सबके लिए क्या किया एक हजार रूपया करके लोग भांडर दे रहे हैं, पूरा देश में सबको तीन हजार चार हजार करके दे रहे हैं और पाँच हजार करके दे के मतलब वो खरीद लिया क्या? खरीद लिया क्या? महिला लोगो को ऐसा फ्री में पैसा नहीं ले रहे हैं হয়েছে স্বাস্থ্য খালি রেখে বিজেপি অফিসের সামনে তাদেরকে আটকে দেওয়া হয়েছে বড় রাজনৈতিক নেতা নেই কিন্তু বিজেপি অফিসে থেকে পুরো সাপোর্ট আপনারা পাবেন টিএমসি আর आप लोग आप लोग लोगों की कार्यवाही आज ये ऐसी भी घटना है ऐसा आग कहना तो है कि ऐसी घटना पीछे से नहीं पीछे से नहीं घटना आज का दिन है समस्या ये बहुत सालों से चल रहा है और कर भी लोग का समस्या बहुत सालों से चल रहा है आज आज